अस्सलाम वालेकुम जी। सब दोस्त भाई कैसे ने? लो जी सानू सोहना शिकार होया माशाल्लाह जी। तो यह देखो जो है थोड़े सामने भरा दे सामने 1.5 किलो दाने ने, 2.5 किलो के, 1.25 किलो के, 3 पा दे। असी अद्धा किलो दाने रखा कोई नहीं है भाई, ठीक है। ये देखो जी बिल्लू भाई दिखाओ ना। जनाब बिल्लू बिल्डिंग वाला जनाब गुजराले कैंट तो दरिया चनाब से अं शिकार कढ़न आए। यह शिकार लगा सानू दोवां भरावां नूं। तीसरे भरा का ना उत्थे छड्ड आए। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।